मुकम्मल जम हुई है दोबारा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उमर जो दूसरे यूट्यूब चैनल जोया व्लॉग। चलो राजी में स्टार्ट करने शुरू। आज आया गया कणक कटन क्योंकि साढ़े पेड़ रुके पे हैं, बाहर चले बच्चे आए हैं वो तक कटन आया गया पेड़ ही तिन्ने उसको खोल लो कटते पे हैं क्योंकि कणक जी हो ना फूली दौर डाल सारा पेड़ खोल के कटते पे हैं नाले कणक जमी पई है जी गड़ियाँ नहीं कणक जमी पई तो सारा साढ़ा पेड़ लगे पे सामने सारा फुल लगे साढ़े दिल नो पेड़ नो फरोल के कटे वही लगे ऊपर तिना पानी आ थोड़ा थोड़ा कपास उगा के गर्मी बहु अंतहाती है, बहु अंतहाती गर्मी है। अल्लाह खैर करे उसकी टाइम ही ढाई होने पे कणक फुली तौर तो सिन्नी कणक है, फुल सिन्नी कणक है माशाल्लाह कण है पर है सिन्नी 2-4 पानी लगे जान पे पीने इतनी चिन्ने कणक के मालूम ही नहीं होता पे ट्रैक्टर चलता ही कोई नहीं, स्लो चलता पे फुल स्लो चलता पे। और साथ लेबर है नवा बंदा शो हो चुका है, शामिल हो चुका है जो सामने चाचा वदा है या नवा है सारी लेबर है चेक कर सारी कणक जाम गई है सारी थले लगी है जमीन से मुकम्मल जाम हुई है दोबारा। बाहर से इतनी के कणक कटन का मौका ही नहीं मिला ये तो थोड़ी सारी बकाया ज़्यादा जी जमी हुई है कटते पे मुकम्मल सिन्नी पानी आते जमी हुई दोबारा। Talk.